आपका एम्पलीफायर भी थोड़ा देर चलने के बाद तवे की तरह गर्म हो जाता है और आवाज फटने लगता है। आज आपको बताएंगे 2 ऐसी जुगाड़, आपका एम्पलीफायर एकदम ठंडा रहेगा। सबसे पहले अपना हीटसिंक पेस्ट चेक करें, अगर वो सूख गया है तो ट्रांजिस्टर की गर्मी बाहर नहीं निकलेगी। इसे नया लगाए और ट्रांजिस्टर को अच्छी तरीके से टाइट कीजिए। आपके लिए एक प्रो टिप है, हमेशा एक एग्जॉस्ट फैन लगाएं जो अंदर की गर्म हवा है को बाहर फेंके। फैन की डायरेक्शन को हमेशा एग्जिट मोड में रखिए। आप चाहे डीजे बजाओ या फुल बेस, आपका एम्पलीफायर कभी नहीं धोखा देगा। आपका एम्पलीफायर कौन सा है कमेंट में बताएं और एनके टेक हिंदी को फॉलो एंड सब्सक्राइब करें।